मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब वाले आइकन को क्लिक करें और नोटिफिकेशन के लिए उसके साथ में बने बेल आइकन को क्लिक करें। इससे मेरे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा। हेलो फ्रेंड्स, आज के हम वीडियो में देखेंगे कि अगर हमें एसी के साथ में स्टेबलाइज़र लगाना है तो कौन सा स्टेबलाइज़र लगाना चाहिए, कितनी कैपेसिटी का लगाना चाहिए और उसकी वोल्टेज रेंज क्या होनी चाहिए। तो आइए देखते हैं एयर कंडीशनर के साथ वोल्टेज स्टेबलाइज़र क्यों और कब लगाएं। यदि आपके घर में सप्लाई वोल्टेज 200 से 250 वोल्ट है और उतार चढ़ाव इससे कम या ज़्यादा नहीं होता, और यदि सही रेटिंग का एमसीबी लगा है, एमसीबी अलग अलग रेटिंग के होते हैं, जैसे 6 एम्पेयर, 10 एम्पेयर, 16 एम्पेयर, 32 एम्पेयर और 63 एम्पेयर। तो एयर कंडीशनर की कैपेसिटी के हिसाब से हमें एमसीबी लगाना चाहिए। एमसीबी का फ़ायदा ये होता है कि अगर किसी वजह से रेटेड करंट से ज़्यादा करंट एयर कंडीशनर द्वारा लिया जाता है तो ये ट्रिप हो जाता है और उसको ख़राब होने से बचाता है। इस प्रकार यदि हमारे एयर कंडीशनर के साथ हमने एमसीबी लगाया हुआ है तो हम एयर कंडीशनर को बिना स्टेबलाइज़र के भी चला सकते हैं। स्टेबलाइज़र का ये फ़ायदा होता है कि ये हमें जितनी वोल्टेज की ज़रूरत होती है उतनी वोल्टेज को रेगुलेट करके फीड करता है। अभी आपकी जानकारी के लिए, क्योंकि वोल्टेज स्टेबलाइज़र भी बिजली की खपत करते हैं, इसलिए वोल्टेज स्टेबलाइज़र हमें तभी लगाना चाहिए जब उसकी ज़रूरत हो, और स्टेबलाइज़र हमें ऐसा लगाना चाहिए जो कम बिजली की खपत करते हों। जितना ज़्यादा स्टेबलाइज़र एफिशिएंट होगा उतनी उसकी बिजली की खपत कम होगी, और ये स्टेबलाइज़र की क्वालिटी पर डिपेंड करता है। वोल्टेज स्टेबलाइज़र बहुत एफिशिएंट भी मार्केट में अवेलेबल हैं और इनकी एफिशिएंसी 95 से 98% होती है। यदि हमारा स्टेबलाइज़र 95% एफिशिएंट है तो ये 5% बिजली की खपत करेगा, और अगर हमारा स्टेबलाइज़र 98% एफिशिएंट है तो ये बिजली की खपत 2% करेगा। अगर हमारा स्टेबलाइज़र 1 किलोवाट एम्पेयर का है तो स्टेबलाइज़र 95% अगर वो एफिशिएंट है तो पीक लोड पर 50 वाट बिजली की खपत करेगा। नॉर्मली हमारा 1 टन के साथ 3 किलोवाट का स्टेबलाइज़र लगता है। तो 1.5 टन के एयर कंडीशनर के लिए हमें 4 किलोवाट का स्टेबलाइज़र लगाना है। स्टेबलाइज़र एफिशिएंट हो, उसकी कैपेसिटी तथा उसकी वोल्टेज रेंज एयर कंडीशनर के अनुसार हो। 1 टन के एयर कंडीशनर के लिए 3 किलोवाट का स्टेबलाइज़र, 1.5 टन के एयर कंडीशनर के लिए 4 किलोवाट का स्टेबलाइज़र तथा 2 टन के एयर कंडीशनर के लिए 5 किलोवाट का स्टेबलाइज़र लगाया जाता है। क्योंकि स्टेबलाइज़र से कंप्रेसर के अलावा बाकी जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट लगे होते हैं उनको सुरक्षित रखने में मदद मिलती है। क्योंकि अगर वोल्टेज फ्लक्चुएशन ज़्यादा होती है तो जो उसमें इलेक्ट्रॉनिक पार्ट लगे होते हैं उनकी सेफ्टी स्टेबलाइज़र करता है। तो स्टेबलाइज़र खरीदते समय नीचे दिए गए लिंक पर आपको बहुत सारी जानकारी उपलब्ध हो सकती है। आप दिए गए लिंक के द्वारा अप्लायंसेस के साथ, जैसे रेफ्रिजरेटर है, एयर कंडीशनर है, तो इनके साथ में हम कितने कैपेसिटी का और किस रेंज का स्टेबलाइज़र, कौन से ब्रांड का स्टेबलाइज़र लगाएं, इन सभी के बारे में जानकारी उपलब्ध है। ये यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए माइक्रोटेक और वी गार्ड के स्टेबलाइज़र के बारे में बताया गया है। अभी अगर आप देखें कि माइक्रोटेक का जो स्टेबलाइज़र है वो 1.5 टन के एयर कंडीशनर के लिए, जिसकी रेंज 160 से 285 वोल्ट है, यदि हमारे घर में जो वोल्टेज फ्लक्चुएशन है वो इसी रेंज में रहता है 160 से 285 वोल्ट, तो हम ये स्टेबलाइज़र उसके साथ में लगा सकते हैं।
और अगर हमारे पास वोल्टेज फ्लक्चुएशन कम है तो हम, जैसे दूसरा मॉडल है उसका, हम 170 से 270 वोल्ट तक का स्टेबलाइजर लगा सकते हैं। इसी तरह अलग अलग ब्रांड के अंदर अलग अलग रेंज के स्टेबलाइजर अवेलेबल हैं। उम्मीद है मेरे इस वीडियो से आपको स्टेबलाइजर के बारे में काफ़ी जानकारी मिली होगी। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। थैंक यू।